टू अनदर वीडियो। गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू फ्रेंड्स। रात में हमारी सिटी में बहुत ही ज़बरदस्त बारिश हुई है और आफ्टर बारिश ये देखें हमारे खूबसूरत से गार्डन का व्यू है जी। ये फूल लगे हुए हैं, ये आई थिंक हनी बी आई है यहाँ से अपना फूल लेने के लिए। और ओवरऑल कुछ इस तरह से खूबसूरत सा व्यू है माशाल्लाह। फूल से ही हमारे लग रहे, थोड़ी थोड़ी धूप है और ओवरऑल। और ये भी ज़बरदस्त, ये कुछ डिफरेंट है। रेड डार्क ऑरेंज सा कलर है और लाइट ऑरेंज। माशाल्लाह। If you like this mini video, please like, share and also subscribe my YouTube channel. See you in the next amazing video.